हमारे पास कहाँ से ट्रीटमेंट लेने के लिए आए हैं? तो आसाम से सर। आसाम से। आपको 3 डेज हमने ट्रीटमेंट दिया, जी। तो आपको कैसा लगा 3 डेज में? बहुत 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 हल्का लगा है सर, बहुत अच्छा लगा। बहुत हल्का लगा। तो एक बार चल के दिखाइए जरा। जी सर। कोई चलने में कोई परेशानी? नहीं नहीं हाथ सर्वाइकल था आपको, गर्दन में देखिए कोई दिक्कत? नहीं नहीं सर, नहीं पूरा दिक्कत थी। ठीक है। आपको जो बैक पेन की दिक्कत थी हाँ सर। और घुटनों में दर्द था, तो आप जरा बैठ के दिखाइए जरा। आराम से बैठ सकता हूँ सर। हाँ बैठिए और चल के भी दिखाइए, चल के भी दिखाइए, आगे झुक के भी दिखाइए। कोई दिक्कत आ रही है? नहीं कोई दिक्कत नहीं। तो आप क्या कहना चाहेंगे और लोगों के बारे में जो लोग इस समस्या से परेशान हैं? तो जिसका भी ऐसा समस्या है तो यहाँ आकर के कंसल्ट कीजिएगा, तो आपको लाभदायक ही मिलेगा। जी जी। यहाँ पे आना बेकार तो नहीं हुआ आपका? नहीं। यहाँ पे आना आपका बेकार तो नहीं हुआ? नहीं सर, इतनी दूर से आप आई हैं तो आपका बेकार तो नहीं हुआ? नहीं हुआ सर। नहीं। ठीक, खुश हूँ मैं। खुश हैं। ठीक है, थैंक यू।